पाकिस्तान के मुजफ्फराबाद में अचानक आई बाढ़ के चलते स्थानीय प्रशासन ने हट्टियनबाला में जल आपातकाल घोषित कर दिया। मस्जिदों में ऐलान करके लोगों को सावधान रहने की चेतावनी दी है। दरअसल जम्मू कश्मीर के पहलगाम में हुए आतंकी हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव बढ़ा हुआ है। इस बीच भारत ने नदियों का पानी रोकने का ऐलान किया था। अब पाकिस्तानी मीडिया का दावा है कि भारत ने बिना किसी पूर्व सूचना के झेलम नदी में पानी छोड़ दिया, जिससे मुजफ्फराबाद के पास जलस्तर तेजी से बढ़ गया। पाकिस्तानी मीडिया ने भारत पर यह आरोप लगाया कि भारत ने सिंधु जल समझौते को रद्द करके बिना सूचना के झेलम नदी का पानी छोड़ा, जिससे पाकिस्तान के मुजफ्फराबाद में बाढ़ जैसे हालात बन गए।